ये सही व्यू है मम्मा है। हेलो गाइस, तो 2 मिनट बारिश हुई है, वो देखो पर्दे के ऊपर कितनी बर्फ है। और आप ये भी कितनी बर्फ है, बहुत ठंडी है। 2 मिनट बारिश आई है और इतनी बर्फ, इतनी, ये पूरी गर्मी में भी इस्तेमाल हो सकती है। तो आप देख सकते हैं बहुत बर्फ है यहाँ पर, छत पर भी है थोड़ी, वहाँ पर्दे पर है, वो नीचे भी है, वो मेल्ट हो गया। और वैसे भी आज गर्मी से लग रही थी। अब मैंने ये बार-बार कभी सूरज गुम हो जाता है, कभी आ जाता है। हाइड एंड सीक खेल रहे हैं बादल में, बड़ा अच्छा व्यू है। हम छत पर हैं, हमने तेल लगाया है, तेल लगाया, कितना अच्छा व्यू है। तो आज ये तो बस आज की इतना ही, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर नहीं आई तो यार प्लीज सब्सक्राइब कर दो, और जिनने अभी सब्सक्राइब नहीं किया